हेलो दोस्तों, आज हम लोग ने 6 स्प्लिट एसी इंस्टॉलेशन किया। एलजी का डुअल इन्वर्टर एसी था, जो मैं बताता हूँ कैसे किया। ये देख सकते हो, हम लोग पहले ही साइड पर आते 11 बजे, जहाँ पर हम लोग को 3 एसी इंस्टॉलेशन करना था, जिसका पाइपिंग ऑलरेडी हुआ था। और हम लोग फिर इसके बाद चले जाते दूसरे साइड पर। 2 बजे हम लोग का यहाँ का काम खत्म हो जाता है, तो दूसरे साइड पर हम लोग चले जाते 4 बजे तक। फिर यहाँ पर भी हम लोग को 1 घंटा लग जाता है। यहाँ पर भी काम 5 बजे तक ख़त्म हो जाता है। फिर तीसरे साइड पर आ जाते हैं, जहाँ पर एक एलजी का स्प्लिट एसी इंस्टॉलेशन करता है। यहाँ पर 45 मिनट लग जाता है। फिर ये लास्ट एसी इंस्टॉलेशन करते हैं, जिसमें हम लोग को 2.5 घंटा लग जाता है। और रात के 8 बज जाते हैं, पूरा काम ख़त्म हो जाता है।